और एड्रेस, और क्या दिक्कत थी, कितने साल से थी, और अब क्या हाल है? मेरा नाम सावन कुमार है। मैं देहरादून में रहता हूँ और मुझे ये कान की प्रॉब्लम पिछले 3 साल से थी। बट अब मैंने इलाज कराया है तो काफ़ी सही लग रहा है मुझे। और जो क- मेरी कहाँ जो कहाँ इलाज कराया? मैंने काफ़ी हॉस्टल्स में करवाया था, हम्म, बट वहाँ से कोई इफेक्ट पड़ा नहीं। डॉक्टर्स ने कहा है ये हमेशा रहेगी आवाज़। बट तो यहाँ पे आके आवाज़ बिल्कुल लेवल आ गई है बोथ साइड कान में। बेटर फील कर रहे हैं आप? हाँ। ठीक, ओके, थैंक यू।